क्या करना है मैं। एक ग्रैंड इल्यूजन हो चुका था और एक ग्रैंड इल्यूजन करना था। किसे लाए आप? इन्हें लाए। आइए, ये तो काफ़ी मालदार आसानी है। 2 मोबाइल और साथ में क्या है, ये क्या है, ये स्पीकर है। अच्छा, और 2 मोबाइल भी हैं। अच्छा, एक पावर बैंक है, वो भी मोबाइल लग रहा है। ठीक है, मैं इसे यहाँ रख देता हूँ। एक चेयर लाओ भाग के जरा भाई के लिए। और क्या क्या निकल रहा है तुम्हारे पास? ये क्या है? ताश के पत्ते। ताश के पत्तों का क्या करते हो? रियली मैजिक करते हो? आपका नाम क्या है? माइक लाओ। एडिशन मिल गया हमें हमारे शो में। एडिशन मिल गया यार, थोड़ा सा ट्विस्ट। ये और भी सामान है तो देखो। हाँ, कोई भारी चीज़ है तो मेरे पास लोडर्स भी मौजूद है। अच्छा, टिश्यू ठीक है। लाओ, मुझे एक ट्रिक दिखाओ। माइक लाओ भाई, इनके लिए वायरलेस माइक लाओ। 21 पत्ते, फिर वो 7-7 की लाइन बनाओगे। इसके 21 पत्ते ले लो भाई। देखें, आज मैजिक शो में ट्विस्ट है। मुझे 21 साल हो गए परफॉर्म करते हुए। 21 साल बाद मेरे ही शो में मुझे एक मैजिशियन मिल गया और मुझे कह रहा है 21 पत्ते निकालो। टाइम देख लें तो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 इधर आओ, इधर 16 17 18 19 20 21। अच्छा, ये लो 21 कार्ड हो गए। अच्छा, आप मुझे इन सब में से कोई एक कार्ड उठा लो। इनमें से या इनमें से? सच बताऊं तो ये ट्रिक मैंने कभी देखी भी नहीं है इस तरह की, जिसमें अवामी सतह पे जाना पड़े इतना। जी भाई, मैडम बाद में फोटो खींच लो। अपनी पिक्चर खींच लो। अच्छा, पत्ते की खींचे कैसे खींचेगी? लेकिन अब वो पत्ता है, इसमें मिला दो। खींच ली। पत्ता उसमें मिला दो। अच्छा, पढ़ लो। मोबाइल अपने पास ही रखो। पढ़ लो। पावर ऑफ करो मोबाइल, पावर ऑफ। ये इसमें मिक्स कर दो सारा। अच्छा, ये लो भैया, ये मैंने खाली डब्बी मार दो, खाली मार दो। क्रॉस मिक्स कर दिया। क्रॉस मार दो, क्रॉस। अच्छा, चौकी मार दो। चौकड़ी। सारे हमारे मकामी अल्फाज यूज हो रहे हैं, अच्छी बात है। पावर ऑफ कर दिया मोबाइल है। अब टेबल पे भी जाना है। अच्छा, तुम ये 7-7 के स्टैक बना तो रहे हो। यहाँ 7, यहाँ 7, यहाँ 7 हो तो जाएंगे। और 3 दफा करवाओगे ना मुझसे। अच्छा, ये सामने से, पब्लिक के सामने से हट जाओ। ये आज अलग टाइप का मैजिक शो हो रहा है थोड़ा सा। मेरा कार्ड यहाँ पर है। हाँ, कंफर्म है। हाँ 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 हाँ, सोच लिया। हाँ हाँ, दिमाग से ही सोचा है। हाँ, किडनी से नहीं सोचूंगा। अच्छा, दिल से भी नहीं। दिल से सोचने की मेरी एज भी चली गई। हाँ, बताओ। अब यार देखो, ये फिर वही कर पा रहा है मुझसे दोबारा। मैंने कहा था 3 दफा करवाएगा। सही वॉलेंटियर नहीं लाए। 1 सेकेंड हटो। अच्छा, चलो करो। चलो, हमने इतना टाइम दे दिया आपको तो करो भाई। वो जो मैंने शुरू में कहा था, ये वही ट्रिक है। मैं कुछ एक्सपेक्ट कर रहा था कि शायद कुछ अलग होने वाला है। हाँ, मुझे पता था ना। ये वो इंस्पायर हो गया मुझसे। चलो, अच्छा, यहाँ पर है। हाँ, एक वॉलंटियर और दो चलो, क्योंकि इनके साथ सेगमेंट हो गया। हाँ, मुझे ये जाहिर है आता है, लेकिन आपने जैसे ज़मीन में बिछा के मुझसे मेहनत करवाई थी, मैं कुछ और समझ रहा था कि पता नहीं आप क्या करवाने वाले। 12 इधर है बीच में। हाँ,
अब जल्दी से निकाल दो मेरा कार्ड यार। हाँ 6 नंबर है। अच्छा ठीक है, 13वें नंबर पे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। अच्छा ठीक है, ये नहीं है, नहीं उसकी वजह ये 21 कार्ड है ना, ये दरमियान में आएगा। हाँ यही वाला होगा, ये 11वें नंबर पे आएगा, 13वें पे नहीं आएगा। व्यूअर्स, इसे एंजॉय किया, हमारे लिए गलत टाइप का सेगमेंट था। ऐसा सेगमेंट होता ही है, जादूगर को जादूगर मिल जाए। तो हमारा दोस्त से थोड़ी सी गलती हुई है, वो 11 और 13 में अटक गए। 11वें नंबर पे इनका कार्ड आना था, क्योंकि 21 कार्ड थे, मिडिल में आना था बेटा, 13 नंबर पे नहीं आया था। कोई बात नहीं, आ जाओ, चीजें हो रही है अब, लो खुद ये लो मोबाइल। अच्छा नेक्स्ट वॉलंटियर कौन है हमारे पास? अब हम एक ग्रैंड इल्यूजन करेंगे। ये माइक लीजिएगा, मैं आपसे ले लूँगा। आओ भाई जल्दी आओ।